हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल अनटोल्ड बायोलॉजी में। आज हम नया टॉपिक डिस्कस करेंगे, दिल की बात करेंगे। दिल की बात करने का मतलब ये है कि आज हम हार्ट से रिलेटेड एक कॉन्सेप्ट को बताएंगे या टॉपिक रखते हैं। मेरा आज का टॉपिक है हार्ट साउंड्स। तो हार्ट साउंड क्या होता है? जब हमारा हार्ट बीट करता है या पंप करता है तो हार्ट से कुछ साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको हार्ट साउंड कहा जाता है। हार्ट साउंड जो होता है वो दो टाइप का होता है। हार्ट साउंड फर्स्ट हार्ट साउंड जो होता है तो उसको क्या कहा जाता है? लब कहा जाता है। और सेकेंड हार्ट साउंड जो होता है ये इसको डब कहा जाता है। तो फर्स्ट हार्ट साउंड जो प्रोड्यूस होता है ये कस्पिड वाल्व के क्लोज होने पर प्रोड्यूस होता है। ध्यान दीजिएगा, ये फर्स्ट हार्ट साउंड जो होता है ये कस्पिड वाल्व के क्लोज होने पर प्रोड्यूस होता है। और जो कि सेकेंड हार्ट साउंड जो होता है ये सेमी ल्यूनर वाल्व के क्लोज होने पर प्रोड्यूस होता है। तो हमने बताया कि दो हार्ट साउंड दो टाइप के होते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकेंड हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड को लब कहा जाता है, सेकेंड हार्ट साउंड को डब कहा जाता है। ये लब और डब एक के बाद एक अल्टरनेट सीक्वेंस में हमको सुनाई देते हैं। इस हार्ट साउंड को सुनने के लिए डॉक्टर्स एक इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं जिसको स्टेथोस्कोप कहा जाता है। अब हम डिस्कस करते हैं कि हार्ट साउंड प्रोड्यूस कैसे होती है। इस कंसेप्ट को समझने के लिए हमने हार्ट का डायग्राम ड्रॉ किया है अपने बोर्ड पर और इसको समझते हैं। पहले हम हार्ट के बारे में जान लेते हैं। तो हार्ट में 4 चेंबर होते हैं। ह्यूमन हार्ट जो होता है वो 4 चेंबर्ड हार्ट होता है। अपर जो 2 चेंबर होते हैं वो इस स्मॉल साइज में होते हैं, छोटे होते हैं और इनको एट्रिया कहा जाता है। राइट साइड में जो एट्रिया होता है उसको राइट एट्रियम और लेफ्ट साइड में जो एट्रियम होता है उसको लेफ्ट एट्रियम कहा जाता है। लोअर जो 2 बड़े चेंबर होते हैं उनको वेंट्रिकल कहा जाता है। इसी तरह राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल। यहाँ पर जब आप देखेंगे तो यहाँ पर जो राइट साइड में जो जहाँ पर ब्लड आता है ये बॉडी से ब्लड आता है, बॉडी से ब्लड इकट्ठा होता है। तो यहाँ ये जो बॉडी से ब्लड जो इकट्ठा होता है इसको डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। और लेफ्ट साइड में जो ब्लड पाया जाएगा ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। अब हम देखते हैं कि जो हार्ट होता है हमारा 2 कंडीशन में पाया जाता है। एक तो पाया जाता है कॉन्ट्रैक्शन की स्टेज में पाया जाता है और दूसरा रिलैक्सेशन की स्टेज में पाया जाता है। कॉन्ट्रैक्शन की जो स्टेज होती है इसको सिस्टोलिक स्टेज या कॉन्ट्रैक्शन की जो स्टेज होती है इसको सिस्टोलिक स्टेज या कंडीशन कहा जाता है। और रिलैक्सेशन की जो स्टेज होती है उसको डायस्टोलिक स्टेज भी कहा जाता है। तो जब हार्ट जब कॉन्ट्रैक्शन की स्टेज में होगा तो कॉन्ट्रैक्शन की स्टेज में हार्ट का जितना भी जो ब्लड होता है ये बॉडी में क्या किया जाता है? पंप आउट किया जाता है, एक्सपेल्ड आउट किया जाता है। जबकि रिलैक्सेशन की स्टेज में जब हार्ट होता है तो बॉडी से ब्लड यहाँ हार्ट के अंदर इकट्ठा होता है। इस कंसेप्ट को ध्यान में रखते हुए जब हम देखते हैं कि जो वेंट्रिकल साइड जब हार्ट का जो वेंट्रिकल साइड कॉन्ट्रैक्ट होगा तो कॉन्ट्रैक्शन की स्टेज में जब जाएगा तो यहाँ का जो वेंट्रिकल का जो ब्लड होगा ये क्या होगा? बाहर भेजा जाएगा। तो हम जानते हैं कि राइट वेंट्रिकल में अभी हमने बताया कि राइट वेंट्रिकल में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हम क्या करते हैं? पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स फेफड़े में भेजते हैं। जब क्योंकि वहां पर इस ब्लड का ऑक्सीजनेशन होगा। तो ऑक्सीजनेशन डीऑक्सीजनेटेड ब्लड के ऑक्सीजनेशन के लिए हम पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू कहां पर भेजते हैं? लंग्स में भेजते हैं। इसी प्रकार यहाँ पर जो लेफ्ट वेंट्रिकल में जो ब्लड होता है ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। और ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कहाँ पर हमको भेजना रहता है? बॉडी के अंदर भेजे। तो बॉडी में भेजने के लिए यहाँ पर एओर्टा पाया जाता है। एओर्टा के थ्रू हम क्या करते हैं? ब्लड को बॉडी में पंप आउट कर देते हैं। तो जब यहाँ पर हमने बताया कि अभी ये जो ब्लड होगा ये कॉन्ट्रैक्शन के स्टेज में पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा और एओर्टा में जाएगा। ये ब्लड वापस एट्रियम में ना जाने पाए इसलिए यहाँ पर क्या पाया जाता है? कस्पिड वाल्व होते हैं और कस्पिड वाल्व इस स्टेज में कॉन्ट्रैक्शन की स्टेज में क्लोज हो जाएंगे। और जैसे ही ये कस्पिड वाल्व क्लोज होंगे तो हमको फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देती है जिसको लब कहा जाता है। फिर हम बात करते हैं कि जो सेकेंड हार्ट साउंड डब जो साउंड होती है उसको हम डिस्कस करते हैं। तो सेकेंड हार्ट साउंड जो डब होती है वो डायस्टोलिक की कंडीशन में, रिलैक्सेशन की कंडीशन में सुनाई देती है। यहाँ पर जब देखेंगे ये वाला पार्ट जब रिलैक्सेशन की स्टेज में होगा, हार्ट रिलैक्सेशन की स्टेज में होता है तो हमने अभी बताया है आपको कि जो हार्ट रिलैक्सेशन की स्टेज में होता है तो बॉडी से ब्लड कहाँ पर इकट्ठा होता है?
हार्ट में इकट्ठा होता है। तो यहाँ पर जो ब्लड होगा, ये पहले हमने ये ब्लड जो होगा, तो बॉडी से ब्लड जो इकट्ठा होता है वो राइट एट्रियम में इकट्ठा होता है। किसके थ्रू? वेना कावा के थ्रू इकट्ठा होता है। तो ये ब्लड राइट एट्रियम में आएगा, फिर राइट वेंट्रिकल में चला आएगा। और इसी तरह जो लंग्स का जो ब्लड होता है, लंग्स से आया हुआ ब्लड जो इकट्ठा होता है वो लेफ्ट एट्रियम में इकट्ठा होता है और लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जाएगा। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि जब यहाँ पर जो रिलैक्सेशन की स्टेज में जो ब्लड यहाँ पर इकट्ठा हो रहा है, तो यहाँ पर ये वेंट्रिकल में भी इकट्ठा होगा, क्योंकि पहले एट्रियम में आता है फिर वेंट्रिकल में आता है। तो यहाँ पर जब देखते हैं कि जो ब्लड अभी यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन की स्टेज में जो अभी पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा में जो ब्लड भेजा गया है वो वापस इस स्टेज में फिर से आ सकता है, उसका फ्लो बैक हो सकता है, क्योंकि रिलैक्सेशन की स्टेज में। तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो ये एओर्टा में जो अभी इससे पहले कॉन्ट्रैक्शन की स्टेज में जो ब्लड पंप किया गया है वो वापस फिर से इसी में वेंट्रिकल में आ सकता है। इसके लिए क्या यहाँ पर पाए जाते हैं, यहाँ पर सेमी ल्यूनर वाल्व होते हैं जो यहाँ पर जो ब्लड को के बैक फ्लो को रोकते हैं। तो यहाँ पर जब रिलैक्सेशन की स्टेज में जब होगा तो ये सेमी ल्यूनर वाल्व क्या हो जाते हैं, क्लोज हो जाते हैं। और सेमी ल्यूनर वाल्व जैसे ही क्लोज होते हैं हमको सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई देती है, जिसको क्या कहा जाता है, डब कहा जाता है। तो उम्मीद है कि जब हमने जो कंसेप्ट आपको बताया है हार्ट साउंड से रिलेटेड, ये आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह के नए नए कंसेप्ट को सीखने के लिए मेरे चैनल्स पे बने रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर और लाइक करिए। थैंक यू।